दोस्तों आप YouTube ब्लॉगिंग या रील्स बनाना चाहते हैं और क्लियर आवाज़ चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है। तो आज हम करने वाले हैं ग्रेनारो माइक्रोफोन का फुल अनबॉक्सिंग, तो वीडियो में एंड तक बने रहें। दोस्तों सबसे पहले बॉक्स को देख लेते हैं। आप देख सकते हैं इस प्रकार से है बॉक्स। इसका अनबॉक्सिंग पहले ही मैं कर चुका हूँ क्योंकि ये ओपन बॉक्स डिलीवरी था तो करना ही पड़ता। दोबारा मैं अनबॉक्सिंग वीडियो बना रहा हूँ कैमरे के सामने। आप इसमें देख सकते हैं कि नॉइज कैंसिलेशन लेवल 3 दिया हुआ है, तो इसको भी टेस्ट करेंगे हम लोग। तो चलिए बॉक्स को ओपन करते हैं। बॉक्स ओपन करते ही कुछ इस प्रकार का दिखता है। दोस्तों ये है सबसे पहले अपना रिसीवर, देख सकते हैं टाइप सी है। सेकंड में आता है अपना माइक जो कि काफी क्यूट लग रहा है, देख सकते हैं। इसको भी साइड में रखते हैं। नेक्स्ट है केबल, चार्जिंग केबल जो कि टाइप सी है। उसके बाद एक ये है छोटा सा, इसको क्या बोलते हैं आप लोग कमेंट कीजिएगा। और ये है यूजर मैनुअल। और दोस्तों साथ ही एक कार्ड भी दिया गया है ग्रेनारो की तरफ से 1 ईयर वारंटी का। इसको भी साइड में रखते हैं। हेलो दोस्तों, मैं हूं दीपू और आज आपके लिए लेके आया हूं ग्रेनारो का माइक्रोफोन, इसका फुल अनबॉक्सिंग वीडियो। और ये जो आवाज़ आप सुन रहे हैं ये मोबाइल के द्वारा सुन रहे हैं। अभी इसका टेस्टिंग बाकी है तो हम इसको कनेक्ट करके आप लोग को सुनाएंगे कि कैसा है इसका साउंड। हेलो दोस्तों, मैं हूं दीपू और आज आपके लिए लेके आया हूं ग्रेनारो का माइक्रोफोन। और आप सुन सकते हैं इसकी आवाज़, मैं इसी से बोल रहा हूं। इसमें देखिए ग्रीन कलर का लाइट जल रहा है। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और कमेंट में बताओ कि आप कौन सा माइक यूज कर रहे हो।